अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, आज की फर्स्ट शार्ट के साथ फर्स्ट स्टॉप जो है लंच की है, अच्छी शार्ट लगी है। तो आज सर्दी यही समझ लें कि सुबह के टाइम आए इंतहा की सर्दी है, बहुत ज़्यादा इस तरह ठंड है। नीचे लश्कार भी अच्छा मिलेगा, काफ़ी शिकार इस एरिए में जो है ना, तो कंटिन्यू रखते हैं और ढूंढते हैं हम जो है ना कुछ डब्स वगैरह। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, एक और अच्छी शार्ट के साथ जो है ना एक डब कराई है। 63 यार्ड पर बैठी हुई थी, तो 2.5 डार्ट जो ऊपर उठाएं तो बहुत ही परफेक्ट इसको शार्ट लगी है। तो ठंड में शिकार का मज़ा अपना ही होता है, तो जारी रखते हैं शिकार अपना। जी दोस्तों, 26 यार्ड पर बैठा हुआ था तितर, बहुत ही प्यारी इसको शॉट लगी है, बहुत ही अच्छा साइज है ग्रे तितर का। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेल तितर है एक, तो मज़ा ही आ गया शिकार का। तो कंटिन्यू। एक और अच्छे साइज़ की डब जो है ना बैठी हुई थी, तकरीबन 41 यार्ड पर बैठी हुई थी। अच्छी शॉट लगी है, इसे भी साइज़ भी अच्छा है। तो कम है यार, बहुत तंग करते हैं। जब भी शिकार पर निकलो तो आप शोर इनका सुन सकते हैं। कम है, जब भी जाओ शिकार पर बहुत जलील करते हैं, तो इसलिए हम इनका पेस्ट कंट्रोल करते हैं। अगर ये मेरे सामने आए तो इनको मैं बताऊँगा कि कैसे तंग करते हैं, तो जारी रखते हैं शिकार।
अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों 54 यार्ड पर बैठी थी डब, तो बाइक पर थे उधर से हमने ये किया कि कहीं डरी थी उठ जाती, तो अच्छी शॉट लगी है इसको जो हम बैक पर, तो 54 यार्ड की डब थी। तो हमने भी इसको कराया है, तो शिकार को अपनी जारी रखते हैं। ठंड भी बहुत ज़्यादा है, तो उम्मीद है कि ठंड ख़त्म होने से पहले हम जो है अपने घर तक पहुँच जाएंगे शिकार करके। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों 49 यार्ड पर बैठी थी एक दफ़, बहुत प्यारी इसको भी शॉट लगी है, ग्रीन डट शॉट थी।